الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين المعين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز سامعین کرام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن مقدس کی بڑی ہی مشہور و معروف آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا آئیے اس آیت کریمہ کی روشنی میں میری گفتگو کچھ آگے بڑھے سب سے پہلے ہم اور آپ دونوں جہان کے داتا و آقا سید ابرار و اخیار دونوں عالم کے مالک و مختار مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت نوشہ بزم جنت گل باغ رسالت عرش کے زیب و زینت فرش کے زیب و نزحت جن کی شان انا اعطیناک الکوثر شافع محشر ساقی کوثر حضور تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ کائنات کی شان مومنوں کی جان یعنی محمد رسول اللہ ارواح فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود شریف کے نذرانہ پیش کرنے پڑیے باواز عباد اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات گرامی آپ اپنی ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ میں بڑے نور پر علماء اکرام کا ایک نورانی قافلہ جلوہ فرما ہے میں چاہوں تو سب کی تعارف کراتا چلوں مگر میں نے فیصلہ لیا ہے کہ سب ہیرے موتی جلوہ فرما ہے سب اپنی مثال آپ ہیں حضرات گرامی اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور زمین و زماں تمہارے لیے اب بولے زمین و زماں مکین و مکان ہمارے یہاں اٹھے بھی وہاں دہن میں زبان بدن میں ہے جان ماشاءاللہ سبحان اللہ بہت اچھا بہت ہی بالکل عمدہ یہ مجمع ہے حضرات گرامی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے سرزمین لوتا کی تنظیم رضا تعلیمی مشن کے زیر اہتمام ہونے والا پروگرام شہنشاہ بغداد کانفرنس بالکل اپنی کامیابی و کامرانی کی طرف روا دوا ہے حضرات گرامی یہ تنظیم بالکل اس کا کام یہی ہے کہ آقا علیہ السلام کی اسوہ حسنہ پر لوگوں کو عمل کرانا حضرات گرامی یہ تنظیم اہل سنت والجماعت کے زیر اہتمام کام کرتی ہے اور اہل سنت والجماعت یہ کون سی جماعت ہے اس جماعت کو کسی پیر نے نہیں بنایا اس جماعت کو کسی محدث نے نہیں بنایا اس جماعت کو کسی مفکر نے نہیں بنایا اس جماعت کے بانی اور فاؤنڈر کا نام اعلی حضرت نہیں ہے اس جماعت کے بانی اور فاؤنڈر کا نام غریب نواز نہیں ہے اس جماعت کے بانی اور فاؤنڈر کا نام غوث اعظم نہیں ہے اس جماعت کے بانی اور فاؤنڈر کا نام علی نہیں ہے اس جماعت کے بانی اور فاؤنڈر کا نام عثمان غنی بھی نہیں ہے اس جماعت کے بانی اور فاؤنڈر کا نام
उमर फारूक आजम नहीं है, इस जमात के बानी और फाउंडर का नाम सिद्दीक अकबर नहीं है, बल्कि मुसलमानों अपनी किस्मत पर तुम नाज करो कि 1400 साल बाद भी तुम उस जमात के मुबल्लिग हो जिस जमात के बानी और फाउंडर का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत ग्रामी, मैंने कुरान मुकद्दस की बड़ी ही मशहूर मारूफ आयत करीमा की तिलावत की। अल्लाह कुरान में फरमाता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, ये महबूब आप फरमा दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहते हो, अल्लाह का महबूब बंदा बनना चाहते हो, महबूब आप फरमा दीजिए, फत्तबिउनी, मेरी इत्तबा करो, मेरी फरमा बरदारी करो, मुझसे मोहब्बत करो, मुझे फॉलो करो, क्या होगा? युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा, अल्लाह तुम्हें अपना दोस्त बना लेगा, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बंदा बना लेगा। हजरते ग्रामी, जब इश्क मुस्तफा की बात आती है तो आला हजरत कहते हैं, क्या कहते हैं, डाल दी कल्ब में अजमते मुस्तफा, डाल दी कल्ब में अजमते मुस्तफा, सैयदी आला हजरत पे, सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। हजरते ग्रामी, ये इश्क रसूल की जब बात चलती है तो बहुत से सहाबाए किराम याद आते हैं, सिद्दीक अकबर भी याद आते हैं, उमर फारूक आजम भी याद आते हैं, उस्मान गनी भी याद आते हैं, मौलाए कायनात भी याद आते हैं, साथ ही साथ बिलाल हबशी का चेहरा भी हजरते ग्रामी जहन में गर्दिश करने लगता है। मेरे नबी के प्यारे गुलाम हजरते बिलाल, इश्क बिलाल कायनात में जरबुल मिसल बन गया। दुनिया में जब कभी नाम इश्क का आता है, तसव्वुर बिलाल का आता है। आइए देखते हैं वो क्या प्यार था, वो क्या मोहब्बत थी, वो मेरे मुस्तफा से क्या इश्क था। अल्लाह अल्लाह, हजरते बिलाल मेरे नबी अकरम फखरे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वो आशिक, वो मोहब्बत करने वाले कि लोग जुल्म सितम का तख्ते मश्क बना रहे हैं, गमों के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, सारी जिंदगी, सारी जिंदगी गमों के पहाड़ तोड़े गए, सारी जिंदगी नबी का प्यार बसाए तो जो पत्थर मारे जा रहे हैं, आग की अंगारे डाले जा रहे हैं, गरम रेत पर घसीटा जा रहा है, मतलब वो मकसद क्या है? बिलाल तू ये कह दे कि मैंने मोहम्मद को छोड़ दिया है। जैसे जैसे हजरत बिलाल से कहा जा रहा है कि बिलाल तू ये कह दे कि मैंने मोहम्मद को छोड़ दिया, हजरत बिलाल वैसे कहते, नहीं मैं मोहम्मद का नौकर हूँ। वो कहते, छोड़ दे मोहम्मद को, हजरत बिलाल कहते, नहीं मैं मोहम्मद का नौकर हूँ। हजरत ग्रामी, अल्लाह के कुरान में इरशाद है कि जब तुम पर सख्ती की जा रही हो, जान जाने का गालिब गुमान हो और इस तरह का जुमला तुमसे कहलवाया जाए तो अपने ज़बान से कह देना, लेकिन दिल से हरगिज ना कहना। तो जैसे जैसे हजरत बिलाल से कहा जा रहा है कि बिलाल तू ये कह दे कि मैंने मोहम्मद को छोड़ दिया है, हजरत बिलाल उतने ही जोर से कहते, नहीं मैं मोहम्मद का नौकर हूँ। वो कहते, छोड़ दे मोहम्मद को, हजरत बिलाल कहते, नहीं मैं मोहम्मद का नौकर हूँ। एक मरतबा हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के इज्जत और जलाल की कसम, जो लज्जत मुझे उन कोड़ों में मिलती थी, फिर अल्लाह के किसी नेमत में मैसर नहीं आई, अल्लाह के किसी नेमत में मैसर नहीं आई। अल्लाह अल्लाह, हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला मेरे नबी के सामने खड़े होकर अजान देते थे, लेकिन हजरत ग्रामी जब मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम का विसाल पुरमलाल हो गया, हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला मदीने मरवरा छोड़ करके मुल्के शाम चले गए। क्यों मुल्के शाम गए? इसलिए मुल्के शाम गए कि बर्दाश्त नहीं होता था हर सुबह शाम हर गली में हर गली कूचे में घूम घूम करके हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला आंसू बहाया करते थे। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अपने नबी की जुदाई में रोया करते थे। हजरत ग्रामी, हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला होके इश्क का वो दर्दनाक मंजर, वो पुरकैब घड़ियां आज भी जिस वक्त इंसान इस वाक्य को सुनता है उसकी आंखें भर जाती है। जब बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला मुल्के शाम पहुंचते हैं, क्या देखते हैं? एक दिन ख्वाब में बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला होके मेरे करीम आका नजर आ रहे गए, मेरे करीम आका की जलवा गरी हो गई। मेरे करीम आका ख्वाब में आकर के बिलाल हबशी से फरमाते हैं, ऐ बिलाल, आज हमें फिर वो अजान सुनाइए जो रसूलुल्लाह के जमाने में सुनाया करते थे, जो आका के जमाने में सुनाया करते थे, जो
रसूलुल्लाह के दौर में सुनाया करते थे। बिलाल हबशी इनकार करते रहे, नहीं मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा, जब मैं अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ूंगा तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये फरमाया तो सहाबा इकराम ने हसनैन करीमैन को बुलाया, हसनैन करीम से कहा, अरे हसनैन करीमैन तुम रसूलुल्लाह के साहबजादे हो, बिलाल तुम्हारी बड़ी कद्र करते हैं, बिलाल को मालूम है कि रसूलुल्लाह तुम्हारी कोई बात नहीं टालते। अरे हसनैन करीमैन आप बिलाल से कहिए कि आज हमें फिर वो अजान सुनाइए जो रसूलुल्लाह के जमाने में सुनाया करते थे। हसनैन करीमैन बिलाल हबशी के पास जाते हैं और जाकर के इरशाद फरमाते हैं, अरे बिलाल हबशी आज हमें फिर वो अजान सुनाइए जो नाना जान के जमाने में सुनाया करते थे, जो आका के जमाने में सुनाया करते थे, जो रसूलुल्लाह के जमाने में सुनाया करते थे। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला नन्हे साहबजादे इमाम हसनैन करीमैन की बात को ना टाल सके और बिलाल हबशी खड़े हो गए, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। इधर बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अजान की आवाज सुनाई देती है, उधर मदीने मुनव्वरा में जितने भी औरतें जितने भी बच्चे सारी औरतें सारे बच्चे सारे बूढ़े सारे जवान मदीने की गलियों में इकट्ठा हो गए, इसलिए कि मेरे नबी की याद ताजा हो गई, मेरे रसूलुल्लाह का मेरे रसूलुल्लाह की याद ताजा हो गई। सहाबा कहते हैं हमें यूं लगा हम दौड़े दौड़े मस्जिद नबवी में आए और हमने मिंबर को देखा कि मेरे सरकार कहाँ बैठे हैं, मेरे सरकार कहाँ बैठे हैं। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, जिसकी रोटियां पकती रही वो रोटियां पकती रही, जो जो काम होता रहा वो काम उधर रहा, दहाड़े मारते हुए मेरे नबी के सहाबा हुजूर के नौकर मदीने की गलियों में इकट्ठा हो गए। आज सहाबा फरमाते हैं कि मदीने के गलियों में वो कोहराम बपा हो गया जो नबी के विसाल वाले दिन था। आज हर एक मेरे नबी की मोहब्बत में आंसू बहा रहा है, आज हर एक मेरे नबी की मोहब्बत में रो रहा है। बिलाल हबशी आगे पहुंचते हैं और पढ़ते हैं, अशहदु अन्न मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़बान मुक़द्दसा पर जैसे ही मेरे प्यारे नबी का नाम आया, हिम्मत जवाब दे गई, बर्दाश्त जवाब दे गई। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मेरे नबी की मोहब्बत में उस गम में मेरे नबी की जुदाई में बेहोश होकर गिर पड़ते हैं। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, मदीने की गलियों में आज कोहराम बपा हो गया है, आज कोई कहीं जा करके रो रहा है, कोई कहता है हमारे नबी यहाँ नमाज पढ़ा करते थे, हमारे नबी इस गली से गुजरा करते थे। और अब्दुल्लाह इब्ने उमर की रिवायत है कि आप जब भी मस्जिद नबी में आते आप मिंबर को हाथ से लगाकर चूमते, किसी ने कहा ओए अब्दुल्लाह इब्ने उमर इस लकड़ी के मिंबर को क्यों चूमते हो, आपने जवाब दिया ओए चुप कर ये लकड़ी का मिंबर नहीं, हाज़ा मकानु रसूलिल्लाह हाज़ा मकानु रसूलिल्लाह, यहाँ मेरे आका बैठा करते थे, यहाँ मेरे आका बैठा करते थे। कुछ तो बात है नबी के इश्क में वरना कौन रोता ही लिपट कर, दरो दीवार के साथ लज़्ज़त इश्क की सनासाई चाहिए, या रसूल अल्लाह आपके दर की गदाई चाहिए, आपके नाम पर झूमा करूं मचला करूं रुसवा हो जाऊं, या रसूल अल्लाह दुनिया की इज्जत नहीं बस ऐसी रुसवाई चाहिए, दुनिया की इज्जत नहीं बस ऐसी रुसवाई चाहिए। हजरते ग्रामी बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला जब बेहोश होकर गिरते हैं और हजरते ग्रामी आंख खुलती है, मस्जिद नबी में कुछ सहाबाए किराम रो रहे हैं। बिलाल हबशी अपने नबी के कब्र अनवर के पास जाते हैं और जाकर के कहते हैं, या रसूल अल्लाह मैं मदीने में कैसे रहूं, जब मदीने में आता हूं मिंबर को देखता हूं आपकी याद आने लगती है, या रसूल अल्लाह जब उन गलियों में आप नजर नहीं आते
आती आते हैं, मैं रोने लगता हूँ या रसूल अल्लाह आपके बगैर मेरा जीना मुश्किल हो गया। हजरते ग्रामी इस तरीके से बिलाली हबशी रदियल्लाहु तआला नबी से मोहब्बत किया करते थे, लेकिन आज हजरते ग्रामी हम भी नबी से मोहब्बत करने का दावा करते हैं, लेकिन हजरते ग्रामी जरा मुआजना करें, सिद्दीक अकबर कैसे मोहब्बत किया करते थे, उमर फारूक आजम कैसे मोहब्बत किया करते थे, चूंकि हजरते ग्रामी और मोहब्बत की भी कैसे जाए। नबी खुद फरमाते हैं ला यूमिनु अहदुकुम हत्ता कुना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन। नबी फरमाते हैं तुम में हरगिज कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि अपने बाप से ज्यादा, अपने औलाद से ज्यादा, दुनिया में जितने तुम्हारे अहल अकारिब हैं, दोस्तों अहबाब हैं, उन्हें सबसे ज्यादा जब तक तुम मुझसे मोहब्बत नहीं कर लोगे तुम सच्चे पक्के मुसलमान नहीं बन सकते। उमर फारूक आजम बैठे होते हैं, उमर फारूक आजम फरमाते हैं या रसूल अल्लाह मैं आपसे अपने भाई से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, अपने बहन से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, अपने वालिदैन से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, दुनिया में जो कुछ है सबसे ज्यादा या रसूल अल्लाह आपसे मोहब्बत करता हूँ। नबी फरमाते हैं ऐ उमर सुन लो, जब तक कोई भी इंसान मुझसे अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत नहीं कर लेगा वो सच्चा पक्का मुसलमान नहीं हो सकता। उमर फारूक आजम फरमाते हैं ऐ सहाबा गवाह हो जाओ, मैं आज से अपने नबी से जान से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ। बस हज़रते ग्रामी इन्हीं चंद जुमलों के साथ अभी तक को इख्तिताम देता हूँ। वमा अलैना लिलबलाग अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी व अतूबु इलैह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। एक बात और कहना चाहता हूँ कि हमारे सोशल मीडियाज के जरिए सुन्नियों की आवाज को बहुत दूर तक जो पहुंचा रहे हैं वो करामत साउंड सिस्टम, जो इस पूरे जलसे की ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, आप YouTube पर करामत रिकॉर्डिंग सर्विस को सब्सक्राइब करें और इस पूरे प्रोग्राम को आप वहां से हासिल कर सकते हैं, आप अपने मोबाइल में और तमाम तर जरिए से सुन सकते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग कोई नहीं करेगा। बड़ी खूबसूरत बड़ी नादिर गुफ्तगू आप हजरात ने हजरत अल्लामा मौलाना आरिफ रजा साहब बिला से समाप्त कर लिया है। यूं ही नहीं चमकती है चांद की चादर, नबी के पांव को छूकर सरक गई होगी, कभी न कहते सरकार को बड़ा भाई, मुझे यकीन है उनकी खसक गई होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ताल्लुक उस कबीले से नहीं जोड़ा जाता जिसके बारे में किसी शायर ने कहा कि न जाने कौन से शहरे अदब से लौटा है, खिताब करने लगा है वो जब से लौटा है, हर एक बात पे कहता है शिर्क और बिदअत, नया नया वो सऊदी अरब से लौटा है। अल्लाह का शुक्र कि हमारा ताल्लुक उस खानदान से नहीं जिसके बारे में नादान मारिक पूरी ने कहा था कि तसल्ली हो तो जाती है मगर धड़कन नहीं जाती, नजर बू जहल आ जाए तो उलझन नहीं जाती, इन्हें तुम लाख समझाओ मगर हरगिज न मानेंगे, ये रस्सी जल तो जाती है मगर ऐठन नहीं जाती, ये रस्सी जल तो जाती है मगर ऐठन नहीं जाती। अल्लाह का शुक्र कि हमारा ताल्लुक उस कबीले से नहीं जिसके बारे में किसी शायर ने कहा कि हमेशा भाव करते हैं हमेशा भेद करते हैं, हमेशा भाव करते हैं हमेशा भेद करते हैं, बड़े चालाक हैं मिल जाइए तो खेद करते हैं, रसा के बागियों की ये भी एक पहचान है यारो, वो जिस थाली में खाते हैं उसी में। माशाल्लाह बहुत आप सब शायर नजर आ रहे हैं हिंदुस्तान के जलसे में, अगर हर जगह आप जैसी समातें मौजूद हो तो नाजिमों पर बहुत बड़ा एहसान हो जाएगा, समझ रहे हैं, वरना हिंदुस्तान के जलसे और मुशायरों का हाल ये है कि बैठ जाएं भाई बैठ जाएं। माशाल्लाह हजरात अदब और एहतराम के साथ में गुजारिश है कि आप बैठे, अगर उलमा इकराम तशरीफ लाएंगे हुजूर कायदे मिल्लत की अगर आमद भी होगी तो वो मिंबर रसूल ही पे तशरीफ लाएंगे। ये बार बार
हंगामे की सूरत ना पैदा करे। अदब और एहतराम के साथ में बैठ जाए, आप बैठ जाए, माशाल्लाह बैठ जाए। ये उलमाए किराम काफी हैं हमारे मेहमान के इस्तकबाल के लिए। माशाल्लाह हजरात देखें, मैं तमाम तर कमेटी के जिम्मेदारान से गुजारिश करूंगा कि हुजूर सैयद कैफी मियां शाह साहब कबला को बआसानी में रसूल पर लाएं। माशाल्लाह नारों के साथ में इस्तकबाल करें। माशाल्लाह माशाल्लाह अदब और एहतराम के साथ में मैं आप तमामी हजरात से गुजारिश कर रहा हूँ, अदब और एहतराम के साथ में बैठ जाएं। आप देख रहे हैं शारह अहले सुन्नत शारह मसलके आला हजरत के फैजान की खुशबुओं को तकसीम करने के लिए शहर बरेली शरीफ से हुजूर सैयद कैफी साहब कबला तशरीफ ला चुके हैं। जो लोग वीडियोग्राफी कर रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करूं कि ये बहुत जिम्मेदार उलमाए किराम की आमद है, मरकजी स्टेज है। आप ऐसा कोई भी काम ना करें कि यहाँ के जो तासुर उठे तो लोग उसका गलत फायदा उठाएं। आइए मैं गुजारिश करूं सना खान रसूल मोहतरम मोहम्मद इरफान रजा कादरी से, वो माइक पर तशरीफ लाए।